हेलो गाइस, स्वागत है आपका आज की मेरी नई वीडियो में। और आज मैं करने वाला अनबॉक्सिंग यासिन के एक और मार्कर की। ये ब्रश पेन एक और मार्कर्स हैं, तो मैं आपको इनका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। तो ये है, मैंने इन्हें अमेज़ॉन से ऑर्डर किया हुआ है। इनकी पैकेजिंग अमेज़ॉन ने शायद कागज़ वाली कर दी है, मुझे इतने खास नहीं लग रही। ऐसे कार्डबोर्ड में है, देख सकते हैं इस पर यासिन का। चलिए बॉक्स खोलते हैं। ये क्या, मैंने तो उल्टा खोल दिया इसे। चलिए इसे सीधा करते हैं। तो हमें इसमें मिलता है एक सेफ्टी कलर स्वैच। मैं इसे नहीं करूँगा, मैं इसे बाद में करूँगा कलर। और कलर हम अपना देखते हैं। इसमें 48 कलर्स हैं। और ख़ास बात है इस मार्कर की, ये ब्रश टिप है इसमें और सीजल टिप है। प्रीमियम क्वालिटी के हैं, लेकिन चलिए अभी नहीं यूज़ करने के बाद पता चलेगा। पहले मैं एक बार प्लास्टिक कर रहा हूँ। पैकेजिंग इन्होंने बहुत बढ़िया की हुई है, जैसे देख सकते हैं आप। और मतलब बॉक्स बढ़िया, मतलब कहीं से ले जाने लायक भी है, मतलब आप कहीं भी आराम से ले जा सकते हैं, रख सकते हैं। जैसे देख सकते हैं बॉक्स में। और इसमें टोटल 48 कलर्स हैं। और बॉक्स बढ़िया ही मुझे लग रहे हैं। जैसे दूर से देखने में ओहू के मार्कर लग रहे हैं, बट ये ओहू के मार्कर नहीं है, लेकिन उससे भी उनके जितने भी खास नहीं हैं। चलिए देखिए, ब्रश टिप है, आप इसका ये देख सकते हैं। और ये दूसरी साइड इसका एक चीज़ल टिप है, ये भी बढ़िया है। इन्हें अभी हम ट्राई करेंगे। और मेरे पास पहले से ओल्ट्रा के भी मार्कर है, आपको पता हो, मैंने इनकी भी अनबॉक्सिंग कर दी है। और आई बटन पर आपको ये दिख रहा होगा। और जानते हैं ओल्ट्रा के मार्कर मुझे फाइन टिप मिली थी, जैसे देख सकते हैं आप। और लेकिन ये मुझे यिसन के मार्कर्स में ये ब्रश टिप मिलती है। हाँ, और दोनों मार्कर में सीजल टिप सेम ही है, मतलब दोनों मार्कर में सीजल टिप सेम है, मतलब कोई डिफरेंस नहीं है। अब इन्हें यूज़ करने के बाद पता चलेगा। जैसे भी मैं ओल्ट्रा के मार्कर से कई सारी वीडियो बना चुका हूँ, आपने देखा है। तो चलिए इनको थोड़ा ट्राई भी करते हैं। और एक वीडियो वैसे भी आ चुकी है, आपने देखा ही होगा। अब मैं जानता हूँ कि मैं अनबॉक्सिंग वीडियो लेट थोड़ी डाल रहा हूँ, लेकिन चलिए मैं टेस्ट करके देखता हूँ। हाँ, कैमरा एंगल मेरे चेंज हुआ है कि मेरा छोटा भाई रिकॉर्ड कर रहा था, मैं नहीं कर रहा था। मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। और वैसे मैं DSLR से शूट कर रहा था, फ़ोन से नहीं, तो इसलिए। चलिए, लेकिन अभी आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया वर्क कर रहे हैं। ब्रश टिप भी बढ़िया चल रहा है और चीज़ल टिप भी बढ़िया ही इनका चल रहा है। स्वैच करते हैं, लेकिन मुझे करने का मूड इतना नहीं है। आप डायरेक्ट वीडियो पाते हैं, तो आप इसे इंजॉय करिए। Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long, 'cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live, don't let it go. Don't let it go. You've got one life to live, don't let it go. Can you let go of it all tonight? Or will you decide to push on through and ignore the words inside? Take a breath now, don't hold it in too long, 'cause you'll find you're missing out. Short little song, she's saying, ooh,